हेलो दोस्तों, ये है नदी। हमारे यहाँ का तालाब, बहुत बड़ी नदी। आप देख सकते हो कितनी बड़ी है, कितना बहुत ही सुंदर और विशालकाय है। और दृश्य भी इसका बहुत ही शानदार है। ये सूरज का दृश्य देख लो आप। ये काफ़ी वर्षों से इधर बह रही है, काफ़ी वर्षों से इधर पानी पड़ा रहता है नदी की तरह। और ये हमारे का बहुत ही अच्छा दृश्य है। तो आप इसका आनंद लीजिए और देखते रहिए कैसे इसका पानी का फ्लो बहता है। कितनी दिखने में सुंदर है, देखिए और आनंद लीजिए।